मोहतरम आपने भी ये बात नोट की होगी मैंने भी ये बात नोट की है और बसाओकात देखने को भी मिलती है कि जब से ये मालो दौलत ये पैसा रिश्तों के दरमियान आया तब से रिश्तेदारियाँ बहन भाइयों का प्यार माँ बाप के साथ मोहब्बत उनका अदब ये आहिस्ता आहिस्ता हमारे माशरे से ख़त्म होता चला जा रहा है देखना भाई एक वक्त होता था कि जब छोटे भाई को बाज़ार में गली महल्ले में या इलाके में अगर कोई मारता ना तो बड़ा भाई जो है जुर्रत बहादुरी के साथ अपने भाई की मोहब्बत में उस बंदे के साथ लड़ने को तैयार हो जाता था जिसने उसके भाई को मारा होता था मतलब प्यार था मोहब्बत था एक उन्स था बहन भाइयों के दरमियान फिर एक वक्त था कि बड़ा भाई छोटे भाई के ऊपर जान देने को तैयार था जान छिड़कता था फिर आहिस्ता आहिस्ता मालो दौलत आ गया सब बड़े हो गए तो फिर क्या हुआ वही बड़ा भाई जो छोटे भाई पर जान देने को तैयार होता था वक़्त ये पहुंचा मोनो दौलत ने इतना अंधा किया कि वही बड़ा भाई छोटे भाई की जान का दुश्मन बन जाता है वो बड़ा भाई जो कहता था कि भाई सारी ज़िंदगी टेंशन नहीं लेने के सवाल के मैं तेरा बड़ा भाई अब्बा की पग मेरे सार पे है बाप की जगह हो बाप के जाने के बाद बाप का किरदार भी अदा करूँगा तुझे संभालूँगा हर दुख सुख में तेरा साथ दूँगा लेकिन ये माल दौलत ने ऐसी खराबी पैदा की कि वही साथ देने वाला भाई जो है वही हिफाजत करने वाला भाई जो है खुद उसकी जान का दुश्मन बन जाता और ये हमारा मुशरा और ये हमारे रोज़मर्रा के काम ये अगर हम सोचें ना तो एक अंधे कुएँ में जा रहे हैं हम सब ऐसी गहरी खाई में गिर रहे हैं हम जहाँ हर तरफ पैसा ही पैसा है चारों साइडों पे जहाँ भी देखो जिसके मुंह से सुनो वो ये कह रहा है कि पैसा गली बाज़ार में चले जाएं दुकान पे चले जाएं आते जाते हर दूसरे बंदे की ज़ुबान से आपको सुनने को भी मिल जाएगा कि तो यार पैसा नहीं है ये नहीं है वो नहीं है अलगर्ज के आज जो है ना सांस भी जो है ना वो भी ली जाती है तो पैसा है तो इसकी वजह यह है कि जब से हमने भाईचारा अख़ुवत प्यार मोहब्बत एसार बाहमी ताल्लुक में पैसे को शामिल किया ना तब से हमारे मामलों बहुत ख़राब हो गए जब ये नहीं था सब कुछ दुरुस्त था सब कुछ अच्छा था और यही माल दौलत हजरत कि जिसको इकट्ठा करके जमा करके हर मुसलमान ये समझता है कि मैं कामयाब हूँ अब मेरे मामला अच्छे हो गए हैं अब मुझे टेंशन नहीं है किसी बात की तो ये गलत बात है भाईजान अगर खुदा ना खास्ता तेरे पास अरबों खरबों की जायदाद है तेरे घर में पड़ी हुई है और तुझे मौत आ जाए बंदा कोई नहीं है तेरे पास तो कौन तुझे गसल देगा कौन तेरा जनाजा पढ़ेगा कौन तुझे कबर तक लेके जाएगा और कौन तेरे लिए दुआ मगफिरत करेगा भाई ये रिश्तेदार तो थे ये बहन भाई थे ये माँ बाप थे ये बच्चे थे ये दोस्त थे ये रिश्तेदार थे अगर हमने इनको दौलत के तराजू में ना तोला होता तो आज ये सब हमारे साथ खड़े होते तो भाईजान ये मालो दौलत जिसका नशा आज हर मुसलमान पे चढ़ गया है ना इसकी हकीकत फ़ना है इसने ख़त्म हो जाना है इसने रहना कोई नहीं आ जाता और मैं ये मैं ये कहता हूँ ये समझता हूँ कि आज के दौर में ना रब से दोस्ती करना रब के साथ अपने ताल्लक़ कायम करना जो है वो बहुत आसान है और ख़ासकर अमीर लोगों के लिए जिनको अल्लाह ने माल दौलत अदा की है क्योंकि रब ताली ने फरमाया है हैजूर पाई सलाम का इरशाद भी है कि सखी जो है वो अल्लाह का दोस्त है जो रब के रास्ते में ख़र्च करता है वो अल्लाह का दोस्त है तो जिसके पास मालो दौलत है अगर वो रब के रास्ते में ख़र्च करता है तो वो अल्लाह का दोस्त है वो रब के साथ अपने ताल्लुक अच्छे तरीके से कायम कर सकता है लेकिन कोई बंदा ऐसा कोई ऐसी बात कि जो उनको जाकर बताई जाए कोई ऐसा बंदा जो उनको पैगाम हक जाकर सुनाए कि भाई जिस माल और दौलत को इकट्ठा करके तो समझ रहा है कि मेरा सब कुछ मुकम्मल हो गया ये कामयाबी नहीं है ये ज़िंदगी का सुकून नहीं है और हज़रत जी जिसने दिन में एक सौ कमाया जिसने दिन में एक लाख कमाया एक करोड़ कमाया ये खाले के कायनात की शान है कि रात को उसने खा के दो रोटियाँ सोना ही है तो क्यों ना जो रब तला ने दौलत अता फरमाई है क्यों ना अगर हमारा जोर चलता है अगर हमारा इख्तियार है तो अपने साथ वाले गरीब और लाचार बहन भाइयों की मदद की जाए उनके साथ अख़वत भाईचारा और बहमी ताल्लुक़ को अच्छा किया जाए मरना तो है जाना तो है क्यों ना इस शान से जाए कि मरने के बाद सब ये कहें कि यार इसका जाना जो है हम सब को यतीम कर गया है इसका जाना हम सबको बेघर कर गया है इसका जाना जो है हमें वो गम देकर गया है जिसका मदावा सारी उम्र कोई नहीं कर सकता कहीं ये ना हो कि हमारे मरने पर लोग ये कह रहे हों कि अच्छा हुआ कि यह बंदा सर से तला ये बंदा जान छोड़ के गया ये ना हो तो साहिब अहादी से मुबारक क़ुरान मजीद की आयात अकवाल सहाबा और रिवायात और अलिया उज़ाम की हकायात ये हमें एक ही दर्श देती है कि जिसने भी कुछ हासिल किया जिसने भी कोई कामयाबी हासिल की या सुकून हासिल किया वो ऐसे है। अगर हम जुड़ के रहे हैं अगर हमने अपने साथ वाले को अपने साथ मिला के उसको अपने साथ चलाया है हमने उसका ख्याल किया है हमने उसके दुख में उसका साथ दिया है तभी ज़िंदगी अच्छी है वगरना हजरत जी मामला बड़े सख्त हैं और यह है कि हदीस मुबारक जो मैं पढ़ रहा था उसका मफूम है कि अगर हमारे सामने हमारा कोई दुखी भाई या बहन आ जाए या कोई ऐसा बंदा जो हमसे मदद मांगने आए और हम उसकी मदद कर भी सकते हैं हम ऐसी पोजीशन पे हैं कि हम उसकी मदद कर सकते हैं और हमने उसकी मदद नहीं की हमारे दिल पर जू भी नहीं रहेंगी हमें दुख भी नहीं हुआ तो आका करीम मेगी सलात वाम ने इरशाद फरमाया कि ऐसे बंदे का दिल मुर्दा हो गया उसका दिल मर चुका है और साहिब गाड़ी चलती है इंजन पे जब इंजन ख़त्म हो जाए ना तो गाड़ी किसी काम की नहीं है वैसे ही इंसान चलता है दिल पे अगर दिल मुर्दा हो जाए दिल मर जाए काम करना छोड़ जाए तो इंसान बिल्कुल डेड है किसी काम का नहीं है तो अगर हमारे मामलात ऐसे हैं कि अगर कोई बंदा हमसे मदद मांगने आता है या कोई बंदा हमसे हेल्प मांगता है या हमारे सामने से गुजरता है और हम उसकी मदद कर भी सकते हैं अगर हम नहीं कर रहे तो हमें ग़ौर फिक्र करना चाहिए हमें सोचना चाहिए कि हम किस लेवल पे और किस दर्जे पे खड़े हुए हैं तो साहिब क़ुरान मजीद की आयात भी है जो हमें ये दर्श देती हैं ये बताती है कि अगर तुम अल्लाह का दिया हुआ अल्लाह के रास्ते में खर्च करोगे वैसे तो है सब अल्लाह का अल्लाह ने हमें दिया रिजक भी अल्लाह ने दिया जान भी अल्लाह ने दी वक़त भी अल्लाह ने दिया जिसम भी अल्लाह ने, अल्ला ने दिया सब कुछ उसी का दिया हुआ है अगर ये उसी का दिया हुआ उसी के रास्ते में खर्च किया जाए कुर्बान किया जाए तो ये ज़िंदगी की सबसे बड़ी कामयाबी है